गर्मी में ठंडी का एहसास देगा ये छुटकू फैन। ये छोटा सा पोर्टेबल फैन आप यूज़ कर सकते हो अपने ऑफिस में, घर पे, कहीं पर भी, क्योंकि ये रिचार्जेबल है। कहीं पर भी आप इसको ले जा सकते हो। यहाँ से आप USB पोर्ट का यूज़ करके इसको चार्ज कर सकते हो। प्लस में इसके अंदर 2 मोड मिलते हैं। सबसे पहला ये वाला मोड जिसके अंदर कि आपको मिलेगी एक शानदार LED लाइट ब्लू कलर की। प्लस दूसरे मोड पे ये बंद हो जाती है, पर इसकी स्पीड है वो इंक्रीज हो जाती है। ऐसे प्रोडक्ट्स परचेस करने के लिए, सेल करने के लिए, समर स्पेशल प्रोडक्ट भी बोल सकते हो आपको। अभी हमारी वेबसाइट विजिट कीजिए www.deodap.com, जहाँ पे आपको मिलेंगे 3400 प्लस प्रोडक्ट्स जो कि धमाकेदार प्राइस पे मिल रहे हैं।